बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको बनाने सिखा रही हूँ मटन कोफ्ता, जिसके लिए हमें चाहिए आधा किलो, ये हाफ़ केजी मटन का कीमा है। ये मैंने रान का बनवाया है, गोल बोटी का। ये है खशखाश भीगी हुई, रात भर इसको मैंने भिगो दिया था। अब मैं इसको पीसूँगी। पहले मैं आपको दिखा रही हूँ पोपी सीड्स जिसको कहते हैं। ये है सब्ज़ धनिया एक गड्डी, 4 अदद सब्ज़ मिर्चें, और ये है ग्रीन अनियन, स्प्रिंग अनियन भी जिसे कहते हैं, इसका ग्रीन पार्ट है, ये वाइट पार्ट है, और ये एक दरमियानी प्याज मैंने ले लिया। ये भी मैं खशखाश के साथ पीसूँगी इन सब चीज़ों को। ये है भुनी हुई चने की दाल, 2 टेबलस्पून चने की भुनी हुई दाल, 1 टीस्पून काली मिर्च, 1 टेबलस्पून साबुत गरम मसाला, 1 टीस्पून सफ़ेद ज़ीरा, 2 टीस्पून या हस्बे ज़ायका नमक, 1 टीस्पून सफ़ेद ज़ीरा पिसा हुआ, 2 टीस्पून कुटी हुई लाल मिर्च, 4 टीस्पून बादियान फूल पिसे हुए, और 4 टीस्पून जायफल जवतरी का पाउडर। अब मैं आपको बताऊं कि मैं क्या करूंगी। सबसे पहले मैं ये खशखाश लूँगी, इसको मैं सिल पे पीसूँगी। खशखाश को पहले पीस कर फिर इसमें प्याज, सब्ज़ मिर्च और सब्ज़ धनिया, इसको भी साथ मिला के तमाम मसाले पीस लूँगी। फिर इसको मैं कीमे में मिलाऊँगी। मैं अब आपको बताती हूँ कि मैं क्या करूँगी नेक्स्ट प्रोसेस। ये मैंने सिल पर जो मसाला पीसा था वो, और कीमा, इसको मैं चॉपर में डालूँगी। पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले एक चक्कर मैं खाली कीमे को दूंगी। ये देखिए, मसाला, ये सब्ज़ धनिया, ये मिर्च, सब्ज़ मिर्च ऐसे आप काट दें, रोटी वगैरह मिक्स हो जाएगा। नहीं, ये डाल देंगे इसमें, ये ग्रीन प्याज, इसका ग्रीन पार्ट, और ये वाइट पार्ट। जैसे मैं बना रही हूँ आप इसी तरह इसको फॉलो करें, इंशाल्लाह बहुत अच्छे कोफ्ते बनेंगे आपके। जायफल जवतरी का पाउडर, ब्लैक पेपर, सफ़ेद ज़ीरा, पिसा हुआ धनिया, बादियान फूल पिसे हुए, कुटी हुई लाल मिर्च और नमक, ये तमाम चीज़ें हम डाल देंगे इसमें, और इसको एक दफ़ा और। एक टिप ये भी है कि अगर आपके कोफ्ते, कुछ लोग कहते हैं कि जी हमारे कोफ्ते जो है ना वो टूट जाते हैं या फट जाते हैं, तो उसकी टिप ये है कि अगर आपके कोफ्ते टूट रहे हैं या फट रहे हैं तो आप उसमें 2-3 ब्रेड स्लाइस डाल दें, तो वो टूटते नहीं हैं। इतना पीसना है कि ये बिल्कुल स्मूथ हो जाए, नरम बिल्कुल। इसी में अगर आप मलाई डाल दें या क्रीम डाल दें तो वो क्रीम कोफ्ता बन जाएंगे। चीज़ डाल दें, ये आप पर डिपेंड करता है आप उसका टेस्ट कैसे डेवलप करते हैं।
देखें बिल्कुल स्मूथ हो गया ये इस तरह से। ठीक है, जब आप इसको कोफ्ता बनाएंगी ना, शेप देंगी, तो आप अपने हाथ पे थोड़ा सा ऑयल लगा लें ताकि ये आपके हाथों पे चिपके ना ऐसे। ठीक है, अब हम इसको निकालेंगे एक अलग बर्तन में ताकि हम इसके कोफ्ते बनाएं, शेप दें। मैं हाथ से काम कर रही हूँ, मेरे हाथ धुले हुए हैं, साफ़ सुथरे, सैनिटाइज़र से हाथ धोए हैं मैंने अपने। इसको अब आप इसके कोफ्ते बनाएंगे। ये देखें, ये हमारी प्याज ब्राउन हो रही है। बस इतनी हमें चाहिए। चूल्हा हम कर देंगे बंद और इसको हम ब्लेंडर में ब्लेंड कर लेंगे। जो मैंने टमाटर, लहसुन और मिर्च डाली है उसके साथ इसको हम ब्लेंड कर लेंगे। ये देखें, ये हमारा मसाला भून रहा है, भुनाई के करीब आ गया है बिल्कुल। इसमें जैसे ही आपको लगे कि अब ऑयल छोड़ दिया है इसने, मसाले ने, तो समझ लें कि मसाला आपका भून गया है। ये अब इसमें हम दही डाल देंगे। ये एक एक करके हम इसमें डालते जा रहे हैं। अगर आपको मेरी ये डिश पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, उस पर बेल आइकन का बटन दबाएं और लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ उसको शेयर करें। इसको हम ढक देंगे। जितनी देर में इसका पानी खुश्क होगा, मसाला भुनाई के करीब आएगा, उतनी देर में ये अंदर से सॉफ्ट हो जाएंगे, बहुत गल जाएंगे। इंशाल्लाह आपको पसंद आएंगे। ये देखें, कोफ्ते हमारे भुन गए हैं बिल्कुल। अब ये बिल्कुल रेडी है माशाल्लाह। देखें, ये देखें व्यूअर्स, हमारे मटन कोफ्ते तैयार हैं। कितनी खूबसूरत शक्ल बनी है माशाल्लाह। आपको उम्मीद है आपको मटन कोफ्ते पसंद आए होंगे। अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। अल्लाह हाफिज़।